हाँ जी, तो लास्ट वीडियो हमारा फ्रिज हो गया था ख़राब, उसके बाद नहीं डाल पाया था मैं वीडियो। तो मैं फ्रिज को लेकर के वापस जा ही रहा था मिस्त्री के पास, तो भैया ने हमें बताया कि इसमें 1 पॉइंट गैस डाल के देखते हैं, अगर ठीक होगा तो ठीक है, वरना इसका कंप्रेसर चेंज करना होगा, क्योंकि गर्मी के कारण डीसी इन्वर्टर सिस्टम था और उसी के कारण हमारा ख़राब हो गया था फ्रिज। तो फ्रिज को लेकर के जैसे तैसे रोड पे घूमते हुए दिन भर का चक्कर काटने के बाद भी जब सही नहीं हुआ, भैया ने गैस डाल के भी देखा लेकिन कुछ नहीं हुआ, तो भैया ने कहा इसे घर ले जाइए, इसमें लगेगा 8-10 हज़ार का खर्चा। उसी चक्कर में कल का पूरा दिन बीत गया और मैं वीडियो भी नहीं एडिट कर पाया। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय।